ये है सीतोपलादी चूर्ण। ये आयुर्वेदिक चूर्ण है जो सभी प्रकार की खांसी में उपयोगी है। आप चाहे तो किसी भी ब्रांड का सीतोपलादी चूर्ण यूज़ कर सकते हैं। यह जो चूर्ण है ये सूखी एवं कफयुक्त खांसी, हाथ पैरों की जलन, भूख न लगना और जुकाम के कारण आलस्य, थकावट आदि दूर करने में सहायक है। तो इसे किस प्रकार से लेना है मैं आपको बताती हूँ तरीका। तो एक बाउल में 1 चम्मच के करीब सीतोपलादी चूर्ण लेना है और 1 चम्मच के करीब शहद लेना है, मध, और उसे चूर्ण में अच्छे से मिलाएंगे। चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, सूखी या बलगम वाली, चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, आप बस इसे सुबह खाली पेट ले लीजिए और उसके बाद आपको 1 घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है और रात को सोते समय इसे ले लेना है 1 चम्मच भर के, और उसके बाद भी आपको पानी नहीं पीना है। तो थोड़ा शहद मैं और डाल लेती हूँ क्योंकि ये मिक्स नहीं हुआ है अच्छे से। बस इस तरह से ही आपको एक पतला सा पेस्ट बना लेना है, कुछ इस तरह से, और इसे इस्तेमाल करना है। ये जो सीताफलादी चूर्ण है वो अस्थमा में भी फायदेमंद है। इससे सांस की नलियों में जो सूजन होती है, इन्फेक्शन होते हैं, और ब्रोंकाइटिस में भी ये मददगार है। इससे छाती में कंजंशन को कम करता है और कफ को पिघला देता है। जिन लोगों को सुबह उठते ही छींक आती है या किसी तरह की एलर्जी है तो उन्हें इससे फ़ायदा मिलता है। छोटे बच्चों को और बड़ों को सभी के लिए ये उपयुक्त है और ये आजमाया हुआ नुस्खा है। तो आप इसे सिर्फ 1 चम्मच ही ले लेंगे तो भी खांसी बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। आप इसका इस्तेमाल करके देखिए। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, और ऐसी और भी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।